welcome back to the brand new video of शहीद ओपी गेमिंग। कैसे आप सब मिलकर बिल्कुल ठीक है फैक्ट्री से तेरा हम अभी गए हुए थे माउंटेन। तो आप लोग बोलोगे ये रही कौन सी नई स्टार्ट कर दी भाई, नई सीरीज़ शुरू हो चुकी है कार पार्कर की। ठीक है, तो अभी मैंने नई सीरीज़ शुरू की है इस गेम की। ठीक है, अब इसकी सीरीज़ मैं करूँगा चलाऊँगा इसके। और हमारा एक भाई है यार बहुत प्यारा सा है, ठीक है, उसको जाके सब्सक्राइब करो। क्रेशी गेमिंग उसका चैनल का नाम है। ठीक है, अगर ना आए तो क्रेशी गेमिंग -1 डालो तो आ जाएगा आपके पास। ठीक है, उसको मैंने एक चैनल नाम दिया यार, उसको मैंने कहा यार आप ट्राई करो, मेहनती बहुत है बंदा यार, उसको लाइक सब्सक्राइब करो। अभी हम जा रहे हैं अपने डेरे पे क्योंकि उसको अभी गाड़ी दी है वहीं पे है। अभी इसकी वीडियो आई है मैंने देखी है, तो अभी डेरे पे ही हो गया यार उसने रेंट पे दी अपनी गाड़ी दे तो दिए यार, अभी हम वीडियो दिए और मैं अभी से यार मैंने से एक गाड़ी खरीदी है। देखो 4 दिनों में यार मैंने से गाड़ी खरीदी है और अभी यार हमारे पास तो अभी ज़्यादा ही है। अभी मैंने से खरीदी है। ठीक है, तो मेरे दिल का ऐसे ये हम आ चुके हैं डाला ले। ठीक है, मेरे यहीं पे हो गया यार वो। अभी हम बाहर खड़े करते हैं ना तो उसे कॉल करते हैं तो उस टाइम तक वो आता है। चलो भाई आ चुका है। अभी कैमरा उसी को चला दिया मैंने तो मुझसे मैं ड्राइविंग कर रहा था। और भाई सुनाओ। मैं ठीक, आप सुनाओ कैसे हो? हाँ मैं तो ठीक है। तुमने नया चैनल बनाया जिसमें मैंने उसे इससे मैंने भी वीडियो बना के दी है। ठीक है, अब इस ये बोला करेगा वीडियो में। ठीक है, तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करो। तो चैनल की क्या सूरत हाल है? अभी कोई सब्सक्राइबर बढ़े? अभी तो नहीं चाहिए, अभी तो कुछ नहीं हुआ। देखते हैं एक सब्सक्राइबर आ गया। अच्छा, और और आप कोई देख के आए हो? हाँ अच्छा, तो टेंशन ना ले यार, बढ़ जाएंगे सब्सक्राइबर तो क्या है, मेहनत करेगा तो सलाह तो मिलेगा ही। अभी तूने गाड़ी भी दी है ना? हाँ यार तेरे पास एक सिविक है, हाँ वो बेचने का इरादा हुआ ना? बेचनी मुझे ही है। इरादा है कोई? नहीं अभी तो नहीं, बस बोला है मैं वो बेचने का इरादा है। अच्छा, रोला का इरादा है। हाँ अभी हम किधर जा रहे हैं? अभी यार हम जा रहे हैं जी अपने फार्म हाउस। हाँ एक चीज़ है मेरी, असला पड़ा हुआ, असला तो जानते हो ना। तो अभी ये यार डॉलर है ना, ये मैं माउंटेन से लेके हूँ 2 से ये। तो मैं चाहता हूँ यार कोई 2 गाड़ियाँ हो ना जो बिल्कुल टोर में हो ना, ब्लैक माफिया की तरह हो। डरा तो काला है। ठीक है, तो भी समझ रहे हो ना, इसमें गन शन होनी चाहिए ताकि प्रोटेक्शन के लिए। तो पता है यार यहाँ गाड़ियों के शीशे तोड़ के अंदर से रॉबरी कर लेते हैं। हाँ लेना चाहिए गाचा। हाँ तेरी भी एक बारी यही थी ना रॉबरी? हाँ किस गाड़ी में आई थी? V8 ले गई। अच्छा, इसीलिए यार बस गाड़ी के शीशे ना ये सारी चीज़ें मजबूत होनी चाहिए। स्लो जा यार। यार मैं 100 की तो स्पीड है। पहुंच गया कि स्लो की स्पीड इतनी ज़्यादा है, 70 या 50 में जा। पहुंच गया और फुल उड़ान पे। यार तू एक बात बता, कोरोना के दिन भेजे यार। अच्छा ऐसे क्या फुल कर देता है भाई फुल कर दे। कितने का होएगा? 10,000। अच्छा कोई नहीं कर दो भाई, कर दो। अच्छा बता मैं कोरोना के दिन भेजे।
60 लाख की बेचूँ। 60 लाख? हाँ अच्छा, पाकिस्तानी ना? हाँ हाँ। ये रहा, ये है तो अमेरिका। यहाँ हम पाकिस्तानी में बात करते हैं। हाँ हम मतलब वो है तो डॉलर, पता नहीं कितने डॉलर बनते हैं, वो हम देख लेंगे, हमें पता नहीं है। रहा अभी हम अभी डीलिंग करेंगे ना इससे। तो ये 60 लाख की तो महंगी बेच रहे हैं। मैंने मॉडिफाइड भी करवाई है भाई। मॉडिफाइड भी करवाई है? बाकी बहुत है, देखेंगे ना यार। तुमने आवाज़ सुनी नहीं है। पापा को क्रॉस लगाया है भाई, पटाखे भी मारती है, इतनी गंदी पटाखे। अच्छा, मेरा पास होगा ना तो लेकिन जिसमें शशका भी है। हाँ शशका है, उठी हुई है गाड़ी, मतलब नॉर्मल है लेकिन पटाखे उसमें लगे हुए हैं उसके। एयर सस्पेंशन मतलब लगा हुआ है। अच्छा, तो यार अभी हम फार्म हाउस जा रहे हैं। तुम्हें तो पता नहीं होगा, इसको पता है कि हमने बहुत पहले खरीदा था। अभी हमने कार पार्किंग स्टार्ट किया, मैंने भी अभी स्टार्ट किया नया चैनल भाई। जिनको नहीं पता यार, मेरा शहीद ओपी व्लॉग भी है, ठीक है, उसको भी जाके सब्सक्राइब करो। और भाई का कुरैशी गेमिंग है, उसको भी जाके सब्सक्राइब करो। इधर से हम अंदर कर लेते हैं डाला। अच्छा यार, चलो जी, असला मैं लेके तो तू गाड़ी में बैठ। चलो भाई अभी ऊपर गए। भाई ऊपर गए हैं, अभी पता नहीं देर लगा ली उन्हें, असला मिल रहा नहीं होगा उन्हें। चलो देखते हैं अब। ओ आ गया जी यार, आ गया हूँ मैं। अच्छा यार बता, चले चल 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 यार। ये हैंड ब्रेक तो नहीं खींची थी? हाँ गाड़ी पीछे जा रही होगी। हाँ पीछे जा रही थी मैं एकदम से। ओ भाई किधर से निकाल दिए। चलो चलती है यार। गाना लगाया मेरा गाना लगाऊंगा, कॉपीराइट आ जाएगी यार। तू प्रोग्रेस करेक्ट कर लेगा। एयरपोर्ट्स मेरे लिए लगा ले। ये डैशबोर्ड है मेरा, रोक देती है भाई। यार 2 मिनट सब्र करो, हमें एयरपोर्ट दिखाने दो फिर आप। चलो यार, अब मज़ा आ रहा है गाने सुनने में यार। अब हमने लगा दिए हैं गाने सुने। ओ भाई ये कौन था भाई? कौन है ना भाई? रुको, कॉपीराइट ये था यार। अब घंटे से मैं इतनी मुश्किल से, रुको मैं जल्दी, पता नहीं कौन सी बड़ी गाड़ी आ गई। अब इसके पीछे जाना है, लेकिन ये ऐसे मतलब पूरे रास्ते में पीछे भागता गया। छोड़ दे यार, ना कर ओए ना कर। समाप्त कर दे, करेंगे इसके अंदर। समाप्त कर दे भाई अभी। रोक दे। ओ वो सीधा चला गया। मेरा भाग गया साला। अरे यार, क्या हाँ वो करते हैं, चल कर तो। ओए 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 भाई, उसकी डरा तो डरा। ओए ओए भाई जान, गाड़ी का नुकसान हो चुका है, ठीक है। अभी ये यहाँ वर्कशॉप पे लगी है, यहाँ से ठीक हो सकती है। गलती यार मेरी थी, उस बंदे को भी नुकसान हुआ है, उसका फेंडर अंदर हो गया, ठीक है। डाले को इतना कुछ नहीं हुआ, लेकिन उसका बहुत नुकसान हो गया मैंने तुझे कहा था ना स्पीड में जा। यार। मुझे क्या पता था, मैं तो बंदे के पीछे जा रहा था, लेकिन बस गाड़ी का नुकसान हो गया। वो ठीक करवाते हैं ना, फिर निकलते हैं, ठीक है। तू बैठ जा अंदर, वर्कशॉप में बैठ जा। वो वहाँ तक शॉप भी है, जाओ उधर जाके मैं आता हूँ, ठीक है। चलो यार, भाई कह रहे हैं गाड़ी आगे ले आओ, अंदर ही लगा देता है यार। आराम से क्या ओ, और लगी तो नहीं है? ये लग गई है थोड़ी सी। अच्छी है यार। ओ घसी, चल कोई नहीं।
यार ठीक हो गई। भाई जान आप उतर जाओ। चल यार मैं दोस्त के साथ चलता हूँ, आप लोग ठीक कर लो, ठीक है? मैं तो मैं करता हूँ। चलो भाई ठीक हो गई है। जी जी होगी। ओए गाड़ी हो ठीक हो। चल आ जाओ, गाड़ी ठीक हो गई है। तू किधर क्यों बोल रही गाड़ी ठीक हो गई? मैं समझू बना बोल रहा है। मैं समझू भाई वो बड़ा बोल रहा है, इसकी उस बंदे की आवाज़ बिल्कुल सेम है। चल यार बैठ, सब का मुझे गाड़ी बाहर निकालने भाई जान, पैसे दे दे यार। यार भाई सब्र करो यार, गाड़ी तो बाहर निकालने दो यार, कोई सांस लो यार। चलो भाई यार ऐसे पैसे देता हूँ। ये तू बैठ जाओ। मैं बैठा हूँ भाई। इधर है पैसे, इधर। हाँ कर दिया है पैसे। हाँ यार दे कितना खर्च हुआ? यार बस हो गया यार। इसमें हो गए 50 डॉलर। थोड़ी है मैंने अपने अभी निकाले नहीं है। इस तरह के यही होंगे 10 लाख या 50 हजार। चलो इस तरह पक्का नहीं पता यार, मैंने देख नहीं पाया। रास्ता यही सामने ही जा रहा है। ओए हाँ वही है ना? अच्छा मैं टेस्ला। यार छोड़ फिर रुक जाऊंगा। ओए ओए बस ज़्यादा ही नहीं नहीं, ठोकी नहीं है, ज़्यादा ही आगे आने की कोशिश कर। और पीछे हॉर्न मारता रहेगा, लेकिन मैं नहीं जाऊँगा, मैं नहीं हटूँगा। मैं पीछे करूँ, रिवर्स करूँ, ले ले। हल्की सी टच करता हूँ। ओए टच ओए बहन दे रहे, चल इसे जाने देते हैं। इसको फिर एक थोड़ा सा काट मार। निकल गई, ओ निकल गई। ओ ये रहा समातस ने। ओहो ये तो दूसरी साइड से ऐसे एक और बंदा आ गया। मज़ा यार। चल यार छोड़ यार। चल जा जाता हूँ, अब काट जाती है यार डेरे, आराम शाम करते हैं। यार अब दुकान पे रोकता हूँ मैं, जाके कैप्चर की डब्बी तो लेता तू सिगरेट भी पीते? हूँ। नहीं यार मैं सिगरेट नहीं पीता। वो हमारा एक चौकीदार है ना, बिना सिगरेट के सो जाते हैं ना, तो सिगरेट दो ना, एक डब्बी मैं दे देता हूँ ना, डब्बी पूरी रात जागता रहता है। वो सिगरेट के बगैर सो ही जाता है। मैं यार पैसे कहाँ नहीं करता यार, मुझे तो पता है। चल अभी दुकान पे जाते हैं, शॉप है, स्लो जा स्लो जा यार फिर रुक जाएगी। नहीं ठुकते यार, मैं प्रो ड्राइवर हूँ। ये ठीक क्या की है? एक घासों के अंदर से उग गया हूँ यार। पागल है यार। चल यार जाओ कैप्शन की डिब्बी लेके आइए। दे पैसे। ये ले। तो अंदर कर दिया भाई जान, यार वो गया है ना शॉप पे, ठीक है? और यार तुम लोग को ना जाके भाई को सब्सक्राइब करने की कोशिश करना, ठीक है? तो नाराज़ नहीं कर रहे यार, उसे सब्सक्राइब करके लाइक करके अच्छे से कमेंट कर दो बस, ठीक है? तो अभी आता है तो फिर जाते हैं घर। चल यार। चलो यार चलो। यार खटक डाला है यार, इस पे खटक महसूस नहीं होता।
गया सिक्योरिटी गार्ड को देने सिगरेट देने यार अभी ये रहा मेरी शक्ल बिगड़ी हुई है। नेक्स्ट वीडियो में यार अपने आप को सही तैयार श्यार करके ना मूछे शूचे निकाल के मतलब इसमें बंदा तैयार करते हैं इस गेम में। मैं अपने लिए बंदा तैयार करूँगा बड़ा, फिर नेक्स्ट वीडियो में देखना अपने लिए बंदा तैयार करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। भी देख दीजिए अपने भाई को इजाज़त और अपने क्रैशी गेमिंग भाई को सब्सक्राइब कर देना। अगर ना आए तो चैनल तो क्रैशी गेमिंग डैश अंडरस्कोप वाली डाल के ना डैश जो नीचे होती है अंडरस्कोप 1 लिख देना ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। भी देख दीजिए अपने भाई को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।